आप सब लोगों को गोपाल राजू का नमन। देखिए, एक बहुत ही बीमारी भयंकर रूप ले रही है, जीभ का मोटा होना, जीभ की चर्बी होना। और ये इसका सबसे बड़ा जो दुष्परिणाम है वो क्या है? नींद संबंधी बीमारियां होने लगेंगी, स्लीप एपनिया नामक बीमारी। और ये विकराल रूप लेती जा रही है। ये इसका मैंने बहुत तलाश किया। देखिए, आयुर्वेद में भी इसकी मेडिसिन मिलती हैं। अलका मिश्रा लखनऊ से हैं, ये हमारी सहयोगी, हमारी बहुत हेल्प करती हैं हमें। ये देखिए क्या कह रही हैं इस विषय में, सुनिए आप ध्यान से। अगर जीभ आपकी पतली होगी तो आपको नींद अच्छी आएगी। सबसे खास पहचान, खर्राटे नहीं आएंगे। ये सुनिए अलका जी से, इसकी क्या अच्छी दवा बता रही हैं ये। नमस्कार। गोपाल राजू मोटिवेशनल चैनल में आप सभी का स्वागत है। गोपाल सर जी को मेरा बार बार प्रणाम है कि वे नई नई चीज़ों पर बार बार चर्चा करने के लिए कहते हैं, शोध करने के लिए कहते हैं। और सिर्फ उनके दबाव देने से, बल्कि यूँ कहिए कि बार बार उनके उकसाने से मैं कुछ नई चीज़ें खोजने की कोशिश करती हूँ। देखिए आज क्या मैं आपको बताती हूँ। एक बीमारी आजकल फैली हुई है, जीभ का मोटा होना। कभी महसूस कीजिएगा कि जीभ के मोटे होने की वजह से आपको खर्राटे आते हैं, आप कोई भी चीज़ निगलने में आपको परेशानी आती है, और सबसे बड़ी बात, आवाज़ नहीं साफ निकलती है। आपका मुंह पूरा नहीं खुलता है। जैसे मुंह कितना खुलता है ये आपको ही महसूस होगा। ये देखिए, ये 3 उंगली मुंह के अंदर चली जाए, अगर ये 3 उंगली मुंह के अंदर नहीं जा रही है, आपके दोनों दांत के बीच में ये 3 उंगली डालने में आपको तकलीफ महसूस होती है, तो आप ये समझिए कि आपका मुंह पूरा नहीं खुलता है, और ये अच्छा साइन नहीं है। निश्चित रूप से कहीं ना कहीं कोई कमी हो रही है। आज उसी कमी को दूर कैसे कर सकते हैं हम, कुछ जड़ी बूटियों की सहायता से, ये मैं आपको बताऊंगी। छोटी छोटी सी चीज़ें हैं, मैं बताऊंगी कैसे कैसे मिलाना है और किस तरह से मिलाना है। उनका काढ़ा पी करके, या उनको आप ऐसे ही खा भी सकते हैं, लेकिन उनका काढ़ा पीना ज़्यादा उत्तम रहेगा। और एक जड़ी बूटी ऐसी होगी, मैं आपको दिखा रही हूँ, ये देखिए ज़रा ध्यान से। ये देखिए, ये अडूसा है। अडूसा को वासा भी कहते हैं। अडूसा को आप वासा के रूप में भी जानते हैं। इसको कहीं कहीं वासा कहते हैं, कहीं अडूसा। देखिए, नाम सबका लिख दिया है। और तेजपात, ये हमारा हम सबका परिचित सामान है। ये तेज पत्ते का ये पाउडर है, और ये अडूसे का भी ये पाउडर है। अडूसे का पंचांग होता है, उसका ये पाउडर पिसा हुआ है। और ये छोटी पीपल, परिचित हैं आप सभी इससे, कहीं ना कहीं इसका प्रयोग होता ही होगा। तो ये तीन चीज़ें हैं, महत्वपूर्ण चीज़ें हैं। और एक जो चीज़ है ये है कायफल। देखिए लिखा हुआ है नाम, कायफल। ये जो कायफल है ना, इसको आपको ये इतनी सी मात्रा में, मतलब 2 ग्राम होगा, इतनी सी मात्रा में आपको शहद से चाटना है। ये तो कायफल हुआ। अब ये देखिए, ये पिपली है। आपको पिपली लेनी है, थोड़ी सी पिपली ले ली आपने। ये तेज पत्ता है आपका, जितनी पिपली ली है उसका डबल, दूना तेज पत्ता लेंगे। और ये आपका जो अडूसा है, ये तेज पत्ते के बराबर ये अडूसा लेंगे। ये तीनों चीज़ें मिक्स हो गई। अब इनका आप काढ़ा बनाइए, और इस काढ़े को 2 मिनट, काढ़ा बनाने के बाद इसको छान भी सकते हैं, ना भी छानिए, एक ही बात है। इसको 2 मिनट आपको मुंह में रोकना है। 2 मिनट इसको मुंह में रोकने के बाद आप इसको निगल भी सकते हैं। बस इतना सही है। एक टाइम इसके काढ़े से आप कुल्ला कीजिए, मुंह में रखिए, ये आपकी जीभ को पर्याप्त मात्रा में सही कर देगा। और फिर इसको अगर पी भी जाएंगे तो बहुत अच्छा होगा, क्योंकि ये कफ को अंदर से खत्म कर देगा। कफ एक बहुत बड़ा कारण है, पान मसाले वगैरह खाना भी इसका बहुत बड़ा कारण है, जीभ के मोटे होने का और मुंह ना खुलने का। तो बस इतना सा काम है। ये 3 चीज़ें मिला करके आपको इसका काढ़ा बनाना है, और इससे कुल्ला करना है, बल्कि इसको 2-2 मिनट मुंह में रोकना है। फिर इसको आप पी जाइए, कुल्ला ना करिए बल्कि पी जाइए 2 मिनट मुंह में रोकने के बाद। और ये जो आपका ये है कायफल, इस कायफल को शहद में चाटना है। ये जड़ी बूटियां नाम ध्यान से पढ़ लीजिए, आपको मिल जाएंगी बाजार में। नहीं मिलती हैं तो फिर मैं आपको तैयार करके दे दूंगी, आप मुझे फ़ोन कीजिएगा या संपर्क कीजिएगा,
या जब कमेंट में आप लिखेंगे तो मैं आपको तैयार करके मैं दे दूँगी। धन्यवाद, नमस्कार। सुना आपने हर्ब्स का, श्रब्स का, क्लाइंबर्स का, क्रीपर्स का, जंगली मेडिसिन्स का, मेडिसिनल प्लांट्स का एक मैंने प्लेलिस्ट बना दी है अपने गोपालाजी मोटिवेशनल वीडियोस में। उसमें जाएं तो उसमें एक क्लिक में आपको सारे वीडियोस दिखाई देने लगेंगे। अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, फॉरवर्ड करें, नोटिफिकेशन बेल में प्लीज़ क्लिक ज़रूर कर दिया करें। इससे आपको हमारे रेगुलर अपडेट्स मिलते रहेंगे। धन्यवाद आपका, धन्यवाद अलका जी आपका।